हेलो दोस्तों, मैं हूं नवीन और स्वागत है आपका डायनामिक इंडियन में। क्या आपको पता है कि हम ब्लेड की सहायता से भी पानी गर्म कर सकते हैं? जी हाँ, हमने मिनी वाटर हीटर बनाया है जिसको कि हमने बनाया है ब्लेड की सहायता से और माचिस की तीलियों की सहायता से। तो चलिए ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए करते हैं आज का वीडियो शुरू।